अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? मैं हूं आपका दोस्त आमिर अब्बासी और आप देख रहे हैं अपना चैनल लास्ट कैल्फा। तो जनाब, आई होप आपको हमारे वीलॉग की अटेम्प्ट्स जो भी 1-2-4 कर चुके हैं वो आपको पसंद आई होगी। उसी सिलसिले में आज हमने सोचा कि हमें क्या करना चाहिए, तो वी हैव डिसाइडेड कि आज आपको हम दिखाएं बोटेनिक गार्डन। ग्लासगो में एक बहुत ही खूबसूरत गार्डन है बोटेनिक गार्डन के नाम से, जहाँ पे तरह तरह के फूल और खूबसूरत पौधे वगैरह हैं। तो आज के व्लॉग उसके लिए, तो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स गो टू बोटेनिक गार्डन। ऑलराइट जी, सो वी आर एट बस स्टॉप राइट नाउ। अगर मैं आपको दिखा सकूँ बस स्टॉप में मेरे पीछे अगर आपको नज़र आ रहा है एग्जैक्टली बस के आने में थोड़ा सा टाइम है, ठीक है। और हम वेट कर रहे हैं विद माय फैमिली। बस पे अराउंड 10 मिनट की जर्नी है। होपफुली हम उसके बंद होने से पहले ही पहुंच जाएंगे, क्योंकि तकरीबन 5 बजे बंद हो जाता है और टाइम हो गया है 4:15 के करीब। मुकाबला कम, सॉरी क्या कहते हैं, वक्त कम और मुकाबला सख्त है। लेट्स सी। ऑलराइट गाइस, मेन एंट्रेंस की जगह हमने शॉर्टकट लिया है। ये जो छोटा सा दरवाज़ा है, हमने साइड से गार्डन को एंटर कर लिया। मैं सोचा कि जी बजाय इसके कि हम लंबा चौड़ा रहे हैं, वैसे भी कम है, पहुंच तो गए, तो क्यों ना हम यहाँ से स्टार्ट लें। इट्स लुक रियली ब्यूटीफुल। मैं अगर आपको दिखाऊं तो लुक फैंटास्टिक। लाइक ये क्या, ये भी देख लेते हैं जी। ओके, चिल्ड्रंस गार्डन बस स्टॉप इस तरफ है, हमें वहाँ उतरना था, हम यहाँ बीच में उतर गए। मेन ऑफिस इस तरफ है एंड देन चिल्ड्रन प्ले एरिया सेपरेटली। बहुत ही खूबसूरत सी जगह है जी, लुक रियली ब्यूटीफुल। देखते हैं जी आगे क्या क्या हमें मिलता है देखने को। और बहुत खूबसूरत जगह, जस्ट लाइक मोस्टली ग्रीनरी आपको जो ज़्यादातर अब शहरों में नहीं नज़र आती है, पाकिस्तान में भी आपको ग्रीनरी अगर नज़र आएगी तो इस्लामाबाद साइड पे नज़र आती है या देहात साइड पे। बट रियली ब्यूटीफुल प्लेस। लेट मी शो यू अ लिटिल बिट एज अगेन। प्लांट्स के नाम यहाँ पे जो है छोटी छोटी कहने के बैजेस के साथ उनके पास लटके हुए, ताकि लोगों को पता कि इस प्लांट को क्या कहा जाता है और ये कैसा दिखता है। हर्ब गार्डन मेरे पीछे जो है हर्ब गार्डन है, हम यहाँ पे भी जाएंगे। पहले थोड़ा घूम लें, उसके बाद मुख्तलिफ जगहों को विज़िट करते हैं। आई होप आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। Plants are used for dyeing, like इनके पीछे सेंटेड थे जिनके अंदर मुख्तलिफ खुशबू हैं। डाई गार्डन के अंदर जो प्लांट्स हैं, जो मैं भी यहाँ पे पढ़ रहा था, मुख्तलिफ टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ में ये प्लांट्स के एक्सट्रैक्ट इस्तेमाल किए जाते हैं इन ऑर्डर टू डाई द क्लोथ्स। सो डाई गार्डन के अंदर जो है आपको सारे वो प्लांट्स हैं जिनको डाइंग के तौर पे किसी न किसी प्रोडक्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेट्स सी मोर।
ये जी मेडिसिनल प्लांट्स भी हैं, अगर आप इसको पढ़ पाएँ तो। और तो गाइज़ आज का व्लॉग तकरीबन अख्ताम का पहुंचा। मेरे पीछे है एंट्रेंस डोर जहां से हमें आना था। अब यहां से हम करेंगे एग्जिट, क्योंकि मैंने बीच में से एंट्रेंस की थी। आई होप प्लांट लवर्स और बाकी लोगों को ये अच्छा लगा होगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द फिर। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।